सांस लीजिए, छोड़िए। उनको ढीला छोड़ना, टाइट अपनी तरफ से नहीं करना। जो भी करना होगा वो लंबी सांस लीजिए, रिलैक्स। मेरे साइड का बट लीजिए, हाँ उस साइड, हाँ एक बस बॉडी ढीला, यूज ठीक है। अभी हम जितना स्पाइन रोटेट करें आने देना है, टाइट नहीं करना है। बस यहाँ देखिए, ये लाइएगा, थोड़ा सा आगे लाइए, बैक पैर आगे लाइए, डरोगे नहीं, गिरोगे नहीं, ठीक है। बॉडी एकदम हल्का रखो, ठीक। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, बस रिलैक्स, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, कुछ करो, सर पूरा नीचे, हाथ आगे लाइए, बॉल आगे लाइए, आराम। लंबी सांस लीजिए, रिलैक्स। दिक्कत नहीं है, ढीला छोड़िए, सीधा लगेगा। दोनों बैलेंस, लंबी सांस लीजिए, एक बार लंबी सांस लीजिए, दोनों पैर ऐसे खोलिए, दोनों पैर आगे खोलिए, पूरा मैक्सिमम, थोड़ा सा क्लोज हो जाइए, पूरा मैक्सिमम, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, उल्टा ले जाइए, पेट की तरफ, फिर से उल्टे ले जाइए, गर्दन ऐसे मोड़िए साइड में, बिल्कुल आराम से रिलैक्स होकर लेट जाइए, लंबी सांस लेंगे, छोड़िए, लंबी सांस लेंगे, छोड़िए, ऐसे थोड़ा सा मेरी तरफ लाइए, बस बस ठीक। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, पूरी छोड़िए, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है, बस आराम से लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए।